मैं खुशबू अग्रवाल इंदौर से हूँ। मैं 15-20 दिन से खांसी से काफ़ी परेशान थी। काफ़ी हफ्ता 10 दिन घर में घरेलू इलाज करने के बाद और एंटीबायोटिक कोर्स के बाद भी ठीक नहीं हो पा रहा था। फिर मैंने डॉक्टर आर.पी. चोपड़ा जी से जब कांटेक्ट किया तो उन्होंने मतलब बीमारी को अंदर से बाहर निकाला। कफ जो चेस्ट में जमा था उसका मतलब थोड़ा पेन भी हो रहा था और फिर वो सब रिलीज़ बाहर निकल के और क्लियर हुआ और काफ़ी फिर मुझे रिलीफ हुआ उसके बाद। डॉक्टर साहब का और ईश्वर का भी, जिन्होंने मुझे उनसे मिलवाया।